हेलो फ्रेंड्स, मैं इस वेलकम करता हूं आप सभी का एक और फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल उत्तराखंड पैरट्स में। तो दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। ये जो बजीज पैरट आप देख सकते हैं, इसमें काफ़ी सारे डिफरेंट कलर हैं और न्यू कलर हैं और काफ़ी ज़्यादा अच्छे कलर्स हैं। ये जितने भी बजीज हैं ये सब सेलिंग के लिए हैं। ये हमारा एक भाई है रुद्रपुर में, उसके बजीज हैं ये सब, और ये सारे सेलिंग के लिए। अगर आप बजीज ख़रीदने में इंटरेस्टेड हो और अगर आपको बजीज पैरट ख़रीदना हो तो मैंने स्क्रीन पर अपना व्हाट्सअप नंबर दे दिया है। आप केवल मुझे व्हाट्सअप पर ही संपर्क करें और मुझे कॉल करके परेशान ना करें, क्योंकि मैं आपकी कॉल रिसीव नहीं करूंगा। आप मुझे व्हाट्सअप पे अपना नंबर सेंड कर सकते हैं और मुझे व्हाट्सअप पर मैसेज भी भेज सकते हैं अगर आपको ये बर्ड्स चाहिए, और मैं आपसे वहीं पे रेट वगैरह की बातें कर लूँगा। अगर दोस्तों आप ये बर्ड लेने में इंटरेस्टेड हो तो मुझे संपर्क जरूर करना और एक बार सेवा का मौका ज़रूर देना। और दोस्तों, आप कलर देख सकते हैं, कलर एक से एक सब बेहतरीन है। और ये मैं बता दूं कि ये सारे जितने भी पेयर हैं ये एडल्ट हैं, कोई भी सेमी एडल्ट नहीं है। इनकी एज जो है वो 6 मंथ के आसपास है और इनकी हेल्थ वेल्थ भी आप देख सकते हैं। ये किसी के घर के पले हुए हैं, उनसे जो भाई बेच रहा है उनने ख़रीदे हैं। तो दोस्तों, अगर ये चाहिए, आप ये मेरे ही समझो, अगर आपको ये चाहिए तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। और वीडियो में थोड़ी सी लंबी खींच दे रहा हूँ, तो आप वीडियो में पूरी अच्छी तरीके से ये जो बर्ड हैं वो देखिए। और अगर आपको ये बर्ड सब पसंद आए, एक एक बर्ड को आप देखिए, अगर आपको पसंद आए, जो भी कलर पसंद आए, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर मुझे मैसेज भेज सकते हैं। इसी के साथ जितने भी बर्ड आपको चाहिए होंगे उसी क्वांटिटी में आपको वो बर्ड मिल जाएंगे और काफ़ी अच्छी हेल्थ के साथ आपको ये बर्ड मिलेंगे। और जो कलर कहेंगे और जो मेल फीमेल आप बोलेंगे वही मिलेंगे आपके अकॉर्डिंग। और ऐसा नहीं है कि आपकी अकॉर्डिंग ना मिले बर्ड। जो आप बर्ड बोलोगे, जो वैरायटी बोलोगे, जो कलर बोलोगे, वही कलर आपको मिलेगा। दोस्तों, आप इसमें कलर देख सकते हैं, काफ़ी सारे कलर हैं, ग्रीन में, येलो में, वाइट में, ग्रे में और फ्रोज़ी में। काफ़ी अच्छे कलर हैं और एक दो इसमें रेनबो भी हैं। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।